हेलो गाइस, तो वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम हावड़ा एक्सप्रेस से मालगाड़ी चलाएंगे। वो भी ट्रक लेके जा रहे हैं हम लोग दुर्गापुर की तरफ। हमारे को सिग्नल मिल गया येलो झंडी के साथ, तो हम लोग इसको आगे बढ़ाते हैं। हावड़ा जंक्शन से पीछे से सिग्नल भी आ गया है, स्टेशन मास्टर ने भी बोला है गो, निकल जाओ आप। तो हम लोग यहाँ स्टार्ट किया हमारे ट्रेन को, और इधर स्पीड लिमिट 160 के एमपीएच के साथ। भाई अगर तुम ये गेम खेलोगे ना, ये एंड्रॉयड गेम है भाई। अगर तुम ये एंड्रॉयड गेम खेलोगे ना, ऐसा लगेगा तुम रियल खेल रहे हो। इसके एनिमेशन इतने अच्छे हैं कि ऐसा तुमको रियल फील होएगा, और ऐसा लगेगा भी नहीं कि तुम एंड्रॉयड गेम खेल रहे हो भाई।